गाइस, आपका स्वागत है एक और गेम प्ले वीडियो ऑफ मार्वल स्पाइडरमैन 2। तो गाइस, पिछले वीडियो में आपको याद ही होगा मार्वल स्पाइडरमैन 2 की गैंग की ने हमें एक लोकेशन बताई थी माइल्स के फ्रेंड ने कि मुझे एक क्रेवन की बेस की लोकेशन मिल गई। तो हम वहाँ पे गए थे जाके और वहाँ पे हमने इन्वेस्टिगेशन की थी। फिर उसके बाद हमें पता चला कि क्रेवन हंट कर रहा है विलन्स को स्पाइडरमैन के, और फिर उसमें स्पाइडरमैन भी है। तो आज हम लोग एक और विलन को बचाने जा रहे हैं जिसका नाम है ब्लैक कैट फेलिशिया। आपने उसको देखा ही होगा, मूवीज़ में तो नहीं आई होगी, वो कॉमिक्स में आई होगी, आपने देखा होगा उसको। तो आज हम लोग उसको बचाएंगे माइल्स बन के। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आ गए माइल्स बन के। अब हमें जाने वो लोकेशन पे। बता रहे पीटर। मैं ध्यान हो गया, मतलब लीवी। तो माइल्स का दौड़ने में बड़ा मजा आता है, क्या बताऊं। Avengers Tower. Avengers Tower. MJ reached out to you with some addresses. Would you be up for taking point on this? I got you. Avengers Tower में देखेंगे, अभी हमें दुनिया को बचाना है। I gotta clear my head. तो हम चलते हैं दुनिया को बचाने। Call me if anything comes up. ब्लैक कैट को बचाना है। We're going to find Cleveland. एक नया सूट पहनते हैं। नया सूट अनलॉक हुआ है। नीचे चल के देखो तो कोई सूट है। बहुत सारे सूट है। ये है रेस्ट, ये नहीं पहना। ये अच्छा लग रहा है, बायोकेमिकल सूट, इसको लेते हैं। ये बहुत अच्छा लग रहा है, इसको ले लेते हैं। इसको ले लेते हैं या नहीं, यही अच्छा लग रहा था, इसको ही रखे रहने देते हैं। अभी लोकेशन आई है मोटर लाइन वहाँ पे जाने के बाद आपको मिलता है। स्कैन करना यहाँ पे कुछ Scratch marks. कुछ मिला है, साइन पंजों का यहाँ पे। पजल सॉल्व करनी है। ठीक है जी, ये थोड़ा कर ही नहीं सकते, इसको सेट हो गया। पजल सॉल्व इतने मुश्किल मेहनत से किया है, मुश्किल हुई इसको करने में। इसको भी करते हुए हो गया। बड़ी मेहनत लगी इसको करने में भी, ये उससे ज़्यादा मुश्किल था, बड़ी मेहनत लगी। चलो आगे, इसको भी कर ही लेते हैं। क्या दिमाग ही लगाते हैं, दिमाग। हो गया, इतना आसान था, इतना आसान था। अब यहाँ पे कुछ और ढूंढना है। यहाँ पे आ रहा है कुछ, यहाँ पे जाना है। आगे आगे आगे, यहाँ पे ब्लैक कैट के कुछ निशान है वेंट पे। वेंट से गई, अब क्या स्कैन करूँ इधर?
ये एरोस हंटर के, ये हंटर्स ऊपर। हमें ब्लैक कैट भाग गई। अब क्या करना है? बजाय वहाँ पे Well, this went from a friendly warning to a rescue mission pretty quick. I just hope I'm not too late. Felicia's resourceful, but everything we've seen from these hunters has me kind of worried. You're worried about your boyfriend's sex. That's compassion. बहुत फास्ट है मैच। Looks like I just missed him. Any signs of where they went? Let me scan the area and see. ये कुछ है यहाँ पे, हो रहा है ये इस पे कुछ हो रहा है, इस चीज़ पे। Did I miss? एनालाइज करते हैं इसको। Another stash box. This one's still locked. She used her whole life to get to it. ऊपर कुछ आ रहा है। The power's disconnected. This is the power line that was severed. Went down there. And the generator could power that stash box. अब इस पे पावर डालनी। ये हो गई आगे पावर। अब इनको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के लिए वहाँ पे एक पड़ा हुआ है, तो उसको लिंक करना है नोड। अच्छा पहले तो कर ले उस पर, उसको कनेक्ट करना है उसके साथ। कनेक्ट हो गया, उसको कनेक्ट करना है इसके साथ। अब इसको कनेक्ट करना है इसके साथ। ये ब्लैक कैट ने बनाई थी, इतनी इंटरेस्टेड है ब्लैक कैट। अब ये खुलेगा क्या सिस्टम? अब क्या खुला? और उस पर वेब मारूँ, खुला। सिम पेरिस MJ, how's your friendship? पेरिस जाना चाहती है वो ब्लैक कैट। Send me what you got. Okay. कुछ मैजिक है। Here's some instruction manual for a Wanda Watoon. बाबू कोई ये मैजिक है सीख रही है। Hunters. Wherever they're headed, keep up. If she gets her hands on something like that. I can think of some uses for it. Miles, let's just stick to the plan. वहाँ पे जाना है, वहाँ तक। अब यहाँ पे है कुछ। आया वहाँ पे अंदर का हेलीकॉप्टर। ये जगह मुझे देखी लग रही है। ये अगर जिसको भी पता है कमेंट्स में बताया, मुझे तो पता चल चुका है क्या है। डॉक्टर स्ट्रेंज का हाउस। She's definitely inside. Gotta clear these hunters out. ये तो डॉक्टर स्ट्रेंज का हाउस यहाँ पे ये Does it brightly. स्पाइडरमैन रूम पे। She up. अभी इन सबको एक एक करके सब लग जाओ। उस वीडियो पे हुआ था मेरे साथ, क्या सबको पता है। अगर किसी ने पिछला पार्ट नहीं देखा तो जाके देखो, तब समझ आएगा उस वीडियो में मेरे साथ क्या हुआ था। इधर तक एक वेब लाइन खींचते हैं, यहाँ पे खींच देना माइल्स। पागल हो गया माइल्स लगता है।
location. कौन देख रहा We है? capture her and we gain footing inside Craven's empire. अच्छा ये Do you देख trust him? I wouldn't be ये here थोड़ा if I इधर didn't. मुकर. You should leave and he don't quit. First we take this cat down. अब इसको कौन देख रहा है? पता नहीं. इसको भी टेक डाउन करते हैं और फिर इसके ऊपर चढ़ते हैं. ये The spider's here. चुप, मुंह ना खोली. किसने देखा तो नहीं ना? नहीं किसी ने देखा. Something feels off. This entire hunt has been filmed surprise. गलती से फायर लग गया. Spiders! आ जाओ, चलो सब आ जाओ. सबको देखना है करके. मुझे मारते, शर्म नहीं आती स्पाइडरमैन को मारते. डर नहीं लगता स्पाइडरमैन से. तो ये स्पेशल फिनिशर दूंगा. The French from that postcard translates to my reason for living. किसी को कुछ पता नहीं चला इनको मारा मैंने. स्नाइपर लगता है पागल है सारे स्नाइपर. Felicia? You never know. Felicia Black Cat. What is she doing? Either Black Cat हो या सबका काम तमाम. अब इस कबूतर का भी काम तमाम करते हैं. देखना मुझे इस कबूतर में. डॉस किया. ऊपर जाना पड़ेगा. हेलो स्पाइडरमैन हियर. उड़ के गया. तुम गए. अबे तुम लोगों की तो स्पाइडरमैन ने थोड़ी इज्जत दो. मार रहे हो तुम. कितना जोर का लगा है मुझे. तुम मुझे क्या समझा स्पाइडरमैन में? Spider-Man! भाई छोड़ दो प्लीज भाई. तेरी तो हाँ मरने वाला था. 9 हेल्थ बची. 9 हेल्थ. यार अब कौन हंटर बचा है? अब कौन सा हंटर बचा है? ये इसको कौन देखे? मार दो, कुछ नहीं होता. तुम बच्चे चाइल्ड. That's the last of them. अब क्या रह गया? Now let's see what's up with Felicia. अब कौन रह गया? अब टाइम है ढूंढने को. डॉक्टर सेंस है. डॉक्टर सेंस निकलेगा इससे. डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक कर रही है. First. चुरा लिया डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक. Little spider wants to play, huh? नहीं मुझे नहीं खेलना है ना आपके साथ. चलाई थी. बेइज्जती होगी ब्लैक कैट की. बेइज्जती होगी ब्लैक कैट की. MJ! अब इसको पकड़ना है. And magic is very पकड़ real. पकड़ाई खेलनी है ब्लैक कैट के साथ. Hey, Cat! Can we talk? Will you slow down? Back off before I portal you into the Pacific Ocean. How'd you get on our comm? मुझे नहीं जाना Still चाहिए using इसे the old कोशिश. channel. Don't you have better things to do, kid? जाना पहले Felicia, you कितना have to stop. मैजिक दे दो This is मुझे. reckless, मुझे even for जाने you. दीजिए What's बस. this? Hey, you, Red? How are things with the old spider these days? पीछे रह गई लाइट. अंदर जाना है इसको. कहाँ पे हंटर्स भी आ गए. हंटर्स भी आ गए. कहाँ भी Can मारी you है. knock it off? I'm
trying to help you. I need your or any other spider's help. You know what you can do with that wand? मकड़ियों की हेल्प नहीं चाहिए क्या Use है it to steal more art. Rude. I can hear you, clowns. क्लाउन खुद होगी जोकर क्लाउन आपको कहाँ से कटेंगे वे रुक ब्लैक कैट चेज ब्लैक कैट मैं कोई पुलिस लग रहा हूँ मैं ब्लैक कैट को चेज करूँ पुलिस का काम है ये सब काम बिल्लियों वाले काम कर रही है ब्लैक कैट Watch out. The letters are back. हाँ मैं मर जाऊंगा Aw, they must really like me. We can end this tonight. मुझे नहीं We can दिखाना stop the guy trying to kill you. Steal your own mystical artifact. यहाँ से ले जाना है भाई निकालेंगे अंटार्कटिका Oh, didn't even bring my stuff. ओहो अंटार्कटिका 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 ले आइए That wand can take us right to ठंड Draven. इतनी थी अंटार्कटिका में ट्रिप हो गया लेकिन माइल्स का This was never about Craven. केवल को जानती है मार एक हेलीकॉप्टर केवल्स का स्केप करते हैं इसको जा पेरिस चल अच्छा अभी फाइट करनी है उसको अभी 2 मिनट बैल लगेगी भी उसका क्या हुआ The मैं गायब हो instruction जाता हूँ manual for this artifact was not मैं clear. गायब हो जाता हूँ You seem to be getting better at नहीं it. नहीं इधर Not better enough. We're gonna figure it out. Together. ये ब्लैक कैट ने Funny किया attitude, kid. It's Spider-Man, not kid. Thank you. All right, Spider-Man. Yeah. Let's see what you've got. How'd you like that? यार अपने बंदे को गोली मारी है More of them. On the roof. ब्लैक कैट पता नहीं क्या Use this कर portal. वो बस Behind you. That has to hurt. ये तुम्हें शर्म नहीं आती Surprise. They never saw you coming. जाओ बहुत मार दोगे क्या मुझे मैंने अपनी एबिलिटी अनलॉक किया वेनम जंप Over here. लिमिट है तो तुम लोगों की लिमिट नहीं है कोई मरते ही नहीं हो और लोग आ गए There's a turret now. खत्म नहीं होते क्या ये हटते Another नहीं floor है for you. I'll take all the help I can get here. Any magic tricks for bullets? You got webs. Hit the turret and take ये it out. टर्रेट हाँ होता टर्रेट ये इधर Hey, Spider-Man. Think they're here for the sea lion exhibit? Oh, I want to see that. Did you know sea lions can swim up to 25 miles per hour? Focus, Hunter. Lots of them. Craven must really want you. I'm not available. Look, the spiders are fighting us. They're definitely trying to wear us down. If they want me, they'll have to kill me. Let's not have it come to that, okay? ये लो This one's fine. That was thick. खून निकाल दूंगा सबका इनको पहले मारना पड़ेगा How are you with dogs? Or the cat person. And these are dogs. फट्टे वाला फट्टे They वाला fight फट्टे like वाला dogs. Worse. ये इसने ना मेरी एबिलिटी ब्लॉक कर दी है इसको पहले मार रुको तुम लोग अगर संभाल मैं इसको संभालता हूँ इसमें I got him. वेनम ब्लास्ट होना चाहिए इससे कितने लोग मार देते हैं मुझे मैं मर जाऊंगा भाई मैं मर Arguing on my जाऊंगा last life here. No, we're
अपने आप को मरवाने पे तुला हुआ है माइल। रुको एक मिनट गायब हो जाता है। पता लगा लिया उसने। ये तुम लोग ही खड़कना लगता है, थोड़ी मदद भी कर दे। हेलो हट गया। अब मर गए सब ना। हाँ चलो अब क्या है? Here. Focus. Think. Eiffel Tower. आईफल टावर। गई ब्लैक कैट। Au revoir, Felicia. Thank you. चलो यहाँ से। ये डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक से अब ली को ढूंढेगा। Show me, Lee. ये क्या हुआ? बंद हो गया, गायब हो गया। एक नोट आया है, इसमें क्या लिखा है? जस्ट गॉट बैक फ्रॉम नेपाल एंड डॉक्टर यूवन वोंग। ये वोंग ने भेजा है डॉक्टर स्ट्रेंज के पास, वो वापस चले गए। ये वोंग ने भेजा था, मतलब कुछ इसमें डॉक्टर स्ट्रेंज भी होगा गेम What's में। up with Felicia? She's safe. मजा आ जाएगा। वेनम और You finished your story? डॉक्टर Just स्ट्रेंज send it, भी और Jonah. स्पाइडरमैन का Wish you विलन luck. होगा क्या? You got this. तो आज के लिए गाइस इतना ही। आज हमने ब्लैक कैट को बचाया, तो कल हम और स्टोरी बताएंगे, आगे You know बढ़ाएंगे। that Mysterio तो just got out आज of के लिए prison? बस इतना ही। Well, तो अगले he's बार opening a new मिलते हैं, attraction तो there. बाय बाय। Should be the